ले आया दिल मजबूर क्या कीजिए, रास न आया रहना दूर क्या कीजिए, दिल कह रहा। कभी कभी तो पता है बिल्कुल भी यकीन नहीं होता कि सनी जा चुके हैं। ऐसा लगता है कि अभी सामने आ जाएंगे, कहीं बाहर गए हुए हैं, कई दिन तो ऐसे ही बीतते हैं और जब एकदम से पता चलता है ना, एकदम से दिल में एकदम से याद आता है कि नहीं सनी जा चुके हैं, तो एकदम से दिल में बहुत तेज़ दर्द होता है। और ये जो वीडियो है, इस वीडियो को देखने के बाद तो बिल्कुल भी नहीं लगता कि सनी गए हैं। ऐसा लगता है अभी आ जाएंगे, अभी वैसे ही दुकान पे गए हैं, वैसे ही जैसे पहले आते थे रात को अपना मैं इंतज़ार करती रहती थी, 9 सवा 9 बजे तक आ जाते थे घर पे। पता है सनी का जो आने का टाइम होता था ना रात को, मैं ना पता है घड़ी देख के इंतज़ार करने बैठ जाया करती थी, तैयार होके कई बार छत पे जाया करती थी। और ना बार बार वो जो गली थी ना जहाँ से सनी एंटर करा करते थे, कई बार बाइक पे चले जाते थे, कई बार कार में भी चले जाते थे। हमने एक कार ना शादी के टाइम खरीदी थी, मीन्स ऐसी ही थी, कोई ऐसी नई कार नहीं खरीदी थी पर सेकंड हैंड खरीदी थी, पर सही काम दे रही थी। तो ना मैं क्या करती थी, छत पे जाती थी और ना मतलब पूरे टाइम गली में देखती रहती थी कि सनी अब आएंगे अब आएंगे, इस तरीके से इंतज़ार करती थी। और ये वीडियो भी पता है क्या था कि कल मैंने ना वीडियो डाली थी, जो मैंने ना विहान की दादी थे, मतलब जो पड़ोस में दादी है उनके ऊपर डाली थी। पर ना सब मेरे को बोल रहे थे, बोलते आप एक्चुअल दादी दिखाओ सन्नी की, सॉरी विहान बाबू की। तो ना मैं क्या कर रही थी कल ना, पता है पुरानी वीडियोज़ अपनी देखने लग गई। मेरे को एकदम से वो चीज़ें मेरे सामने आ रही थी, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी वीडियोज़ रखी हुई हैं, सन्नी की रखी हैं, अपनी फैमिली की पुरानी, जो कि मेरे कभी दिमाग में आया ही नहीं कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँ। तो वो रखी हुई थी, तो मैं वो देख रही थी, तो तभी ना मेरे सामने जो सनी की जो ये सॉन्ग गाते हुए की वीडियो थी ना हॉस्पिटल से, वो मतलब मेरे सामने आ गई, तो मैं काफ़ी इमोशनल हो गई थी। तो ये जो मतलब वीडियो थी ना, मतलब इस वीडियो के 3 या 4 दिन बाद तो सनी ख़त्म हो गए थे। उस टाइम मेरी ना सनी के साथ व्हाट्सएप पे बातचीत चल रही थी, रात को जागती थी सनी से बातचीत करने के लिए, सनी वीडियो कॉल कर दिया करते थे। तो मेरे को बोल रहे थे कि ना निधि, कई लोग ऐसे होते हैं जिनकी ना आंखें नहीं होती, कईयों के पैर नहीं होते, मैं तो जी सकता हूँ अपनी फैमिली के लिए, तुम्हारे लिए, बच्चे के लिए, तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा। क्योंकि उनके मन में थी और मेरे मन में भी यही चीज़ थी। मेरे मन में इतना सा भी नहीं था कि सनी चले जाएंगे। इवन सनी की जब किडनीज फेल हो गई थी उस टाइम भी मेरे को ये लगता था कि नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा, कुछ नहीं, हम सिर्फ किडनी ट्रांसप्लांट करवा देंगे, उसके बाद 8-10 साल जितनी भी वो किडनी जो चलती है ट्रांसप्लांट के बाद, सही मतलब लाइफ चल पड़ेगी हमारी, 10-12 साल अच्छी किडनी ट्रांसप्लांट चलेगा। उसके बाद भी अगर कभी दोबारा किडनी फेल होती है, दोबारा से ट्रांसप्लांट हो जाएगा। तो मैं तो बहुत पॉजिटिव लेके चल रही थी, क्योंकि मेरे को किसी ने बोला था कि अगर मैं सनी के सामने रोने लग जाऊंगी ना ऐसे टाइम में कि मेरे हस्बैंड की किडनीज फेल हो गई हैं, तो उनको ना मतलब एक हिम्मत नहीं मिलेगी। तो मैं दुखी बहुत ज़्यादा थी उस टाइम, अपसेट बहुत थी उन दिनों में, लेकिन मैं सनी के सामने फिर भी एक ब्रेव फेस के साथ सामने आ रही थी और सनी को समझा रही थी, नहीं सनी सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर अंदर से मैं टूटी हुई थी, अंदर से मेरा बहुत दिल दुखा हुआ था और मुझे उस टाइम समझ भी नहीं आ रहा था कि अब एकदम से मेरी लाइफ में क्या हो गया। और ये चीज़ और भी दिल दुखाती है। देखो यार, मैं कभी, आप मेरे अभी ये फ़ोटो देखिए, सनी और मैं इतने खुश थे अपनी लाइफ में, इतनी अच्छी हमारी लाइफ थी, क्योंकि हमें दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। तो सनी भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और मैं भी सनी से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। तो मतलब वो चीज़ एकदम से, आपका प्यार आपकी ज़िंदगी से चला जाता है तो लाइफ कैसी हो जाती है, मतलब कितना टाइम इंसान को संभलने में लग जाता है। और मेरे को तो देखिए, मेरे हस्बैंड को गए हुए सिर्फ 1 साल 1 महीना हुआ है। अगर 18 अगस्त को उनको साल हुआ था, तो देख लो अब सितंबर चल रहा है। तो मुझे ये बताइए कि, और मुझे ना फिर भी सब इतनी बार बोल देते हैं कि ना हाँ अपने पति को याद करती रहती है, अपने पति को याद करती है। एक बार बताओ यार, पति कोई भूलने वाली चीज़ होती है क्या? पति को कोई भूला जाता है? अपने पहले मतलब प्यार को कोई भूल सकता है क्या? मुझे आप ये बात बताइए कि अपने मतलब वो चीज़ें तो घूम घूम के दिल में दोबारा से आती हैं। और वो जो चीज़ें आप फ़ोटोज़ देख सकते हो, जब मैं अपने पति के साथ कहीं घूमने गई या किसी शादी में गई, इस तरीके की फ़ोटो में, आप सोचो, आप तो सिर्फ फ़ोटो देख रहे हो, मैंने तो ये पल अपने हस्बैंड के साथ जिए हैं, उनके साथ ये पल मैंने बिताए हैं। तो ये पल उस टाइम खुशियाँ देते थे, तो आज मेरा कितना दिल दुखाते होंगे। ये वैलेंटाइन डे की मेरी फ़ोटो थी मेरे हस्बैंड के साथ। तो
ये जो मोमेंट थे ना, अब दिमाग में ना न चाहते हुए भी ना अपने आप आ जाते हैं। और फिर याद आती है ना कि हाँ देखो, मैं ऐसे घूमती थी मेरे हस्बैंड के साथ, ऐसे ही जाती थी। और ये मेरे बाबू की फ़ोटो थी, विहान बाबू जब पहली बार मतलब लाइव दुनिया में आए थे उस दिन की थी। और ये मेरे बच्चे की जब 1 साल का जन्मदिन मैंने बच्चे का अपने पति के बिना बनाया था। उस दिन भी मैं बहुत अपसेट थी, दुखी थी। मेरे को ऐसा लग रहा था काश मेरे हस्बैंड मेरे पास होते और वो और हम दोनों सारे मिल के अपना मेरे बच्चे का जन्मदिन बनाते तो कितना अच्छा होता। हमारे सपने तो टूट ही गए थे ना, पूरे ही नहीं हुए। बट अब तो मैं बस अपने विहान बाबू में ही अपने सपने पूरे होते हुए देखने की कोशिश करती रहती हूँ बस। गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह के 6:30 बज रहे हैं। आजकल मेरे को नींद ही नहीं आती है। मेरे को ना मेरे को आज हैरान रह गई। रात को पता है क्या हुआ, मैं सोई हूँ रात को 12 बजे सोई और मेरे को 12:40 पे मैं उठ गई ये सोच के कि सुबह हो गई। फिर मैंने देखा, मैंने कहा अभी तो सुबह नहीं हुई, अभी तो 40 ही मिनट हुए हैं मुझे सोए हुए। मैं फिर सोई, फिर 2:30 बजे उठ गई मैं। फिर मैं 2:30 बजे उठने के बाद मैं फिर सोई, फिर भी मैं 6 बजे उठ गई हूँ और विहान भी मेरे साथ 6 बजे उठ चुका। फिर मैं यहाँ आ गई अब 6:30 बजे। मैंने कहा आप लोगों से बातें कर लेती हूँ मैं। तो देखिए, आप लोग भी कहते हो कई बार कि ना आप हमारे साथ ना फ़ोटोज़ वगैरह पहले की शेयर किया कीजिए, आप कैसे रहते थे, कैसी आपकी लाइफ थी, सब कुछ। तो मैंने कहा ठीक है, आपके साथ शेयर किया। ये ऑडियो तो मैंने आपको एक बार शॉर्ट वीडियो में भी डाला हुआ है, मैंने उसमें भी शेयर किया आप लोगों के साथ। तो ये ज़िंदगी की यादें होती हैं और मैं यूट्यूब पे इसीलिए पोस्ट करती रहती हूँ क्योंकि कल को मोबाइल फ़ोन तो ख़राब हो जाते हैं, मोबाइल फ़ोन से ये यादें डिलीट हो सकती है, बट सोशल मीडिया पे रख दी ना मैंने तो ये ज़िंदगी भर के लिए है यहाँ पर। तो कल को कभी भी हम पीछे मुड़ के, आज भी देखो ना, मेरे हस्बैंड को गुजरे 20 साल 4 साल हो जाएंगे, तब भी मैं पीछे मुड़ के ये यादें कभी देखनी हो, मैं अपना सोशल मीडिया यूट्यूब में उठा के देख लेती हूँ ये वीडियोस पुरानी, अपनी पुरानी यादें बिल्कुल ताज़ा हो जाती हैं। तो एक तरीके से यूट्यूब का जो सफ़र है ना, जो हम तय करते हैं, उससे कहीं ना कहीं हमारी यादें बन गई हैं, मेमोरीज बन जाती हैं। तो मैं तो ये कहती हूँ कि कई बार हम, ज़रूरी नहीं है यूट्यूब पे हम पैसों के लिए आएँ, बट हमें इस तरीके से छोटी छोटी अपनी ज़िंदगी की ना वीडियोज़ बनानी चाहिए और उन वीडियोज़ को ना पोस्ट करते रहना चाहिए, जैसे कोई 2 मिनट की, 4 मिनट की, क्योंकि बाद में कुछ सालों बाद हम जब देखते हैं ना इस तरीके से वीडियोस तो बहुत अच्छा लगता है और याद आती है कि हाँ देखो इतने साल निकल गए, ऐसा लाइफ थी, ऐसी ज़िंदगी थी। तो यही ज़िंदगी है, यही लाइफ है। और आपके कमेंट्स आ रहे हैं, मुझे पर्सनली भी लोग कमेंट कर करके कह रहे हैं, सॉरी व्हाट्सएप पे मैसेज करके, कि आप अपना चैनल क्यों डाउन कर रहे हो, इतनी वीडियोस डाल के अपना नुकसान कर रहे हो। तो देखिए, मेरा इस टाइम देखिए, आप लोग नहीं समझोगे मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ। मैं शायद मार्च में ना करूँ ऐसा, बट अभी फरवरी का महीना तो मुझे ये करना ही करना है। मुझे ज़्यादा वीडियोज़ लेकर आनी ही आनी है, दिन की 12 वीडियोज़ मैं लेकर आऊँगी। और मेरा दिल कहता है कि जैसे आप लोग मेरी दिन की 4 वीडियोस को प्यार देते थे, वैसे ही आप मेरी दिन की 12 वीडियोस को भी प्यार दोगे। हाँ, थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, आपको भी मैं समझती हूँ, आदत नहीं है इस टाइम इतनी वीडियोस देखने की मेरी, लेकिन जरूर देखोगे, मेरा दिल कहता है। एक बार मेरे वीडियोस हो सकता है कि कुछ 10 दिन 15 दिन के लिए डाउन जाए, लेकिन उसके बाद आप जैसे मेरी 3 वीडियोस या 4 वीडियोस पे व्यूज़ आते थे, आप मेरे को ज़रूर वैसे ही प्यार दोगे और सपोर्ट करोगे, क्योंकि देखिए मेरे को इस टाइम पैसों की सच में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मैं इसीलिए इतना, देखिए कोई नहीं चाहता इतनी मेहनत करना, हर कोई चाहता है कि थोड़ा आराम करे, थोड़ा सा रेस्ट करे, लेकिन मेरे को पास अभी ज़िंदगी में बिल्कुल भी आराम के लिए टाइम नहीं है। होगा, एक दिन आएगा ऐसा भी जब मैं रेस्ट करूँगी, आराम करूँगी, लेकिन अभी नहीं है। अभी मेरे को सच्ची में पैसों की सच्चाई बता रही हूँ मैं, मेरे पैसे नहीं बन रहे हैं। जनवरी महीने में भी सैलरी नहीं बनी अच्छी। अब अगले, मेरे को उम्मीद है कि शायद इस महीने में अच्छा काम करूं, फरवरी में, तो मेरी मार्च महीने में, अगले महीने में मेरी सैलरी आ जाए, क्योंकि मेरे एक किस्त रहती है, मुझे वो उतारनी है। मेरा बस 1.5 लाख का लोन है, मुझे वो 1.5 लाख का लोन ख़त्म करना है। उसके लिए मेरे को पता है कि कोई बात नहीं, एक बार थोड़ा डाउन भी जाएगा तो उसको मैं उठा लूँगी धीरे धीरे, चैनल को फिर से। मेरे पास ज़्यादा कुछ वैसे भी खोने के लिए नहीं है। आप जानते हो कि मेरी वैसे भी वीडियोज़ पे 7-8 हज़ार ही व्यूज़ आ रहे थे, तो बहुत ज़्यादा तो उस टाइम भी नहीं आ रहे थे। बट मैं ये सोचती हूँ कि मैं टोटल व्यूज़ देखती हूँ 24 घंटे के, कि मेरे 24 घंटे में मेरी सारी वीडियोज़ पे टोटल व्यूज़ कितने बने। तो उस हिसाब से मेरे बस यही इच्छा है कि मैं ज़्यादा नहीं मांग रही हूँ आप लोगों से, बट अगर मैं दिन की 12 वीडियो भी डाल रही हूँ तो आप लोग मेरी कम से कम
जितना हो सके मैक्सिमम टू मैक्सिमम वॉच कर लिया कीजिए, या अगर आपके पास आप कहते हो टाइम नहीं है तो आप चला के छोड़ दिया कीजिए ना वीडियो, बस आपको प्ले कर दीजिए और अपना काम करते रहा करिए। आप मेरी बस बातें सुन लिया कीजिए। अगर आप देख नहीं पा रहे हो 12-12 वीडियो, बस चला के छोड़ने में आपका क्या जा रहा है। बस फास्ट स्पीड में, ज़्यादा भी नहीं कहती हूँ, आप चाहे 3-4 मिनट चला लिया करो मेरी हर वीडियो। ये भी नहीं कहती पूरी 10 मिनट चला के छोड़ो, बस 3-4 मिनट या 3 ही मिनट देख लिया करो मेरी को हर वीडियो। अगर मैं 12 वीडियो डाल रही हूँ तो हर एक वीडियो 2-3 मिनट ही देख लिया करो बेशक, बट उस पर क्लिक जरूर किया करो मेरी वीडियो पे, चाहे 1.5 मिनट के लिए 2 मिनट के लिए ही क्लिक किया करो। बस आपको इतना मैं कहती हूँ कि आप मुझे इतना सा प्यार तो दे ही सकते हो ना। देखो मेरी मेहनत भी सोचिए मैं कितनी कर रही हूँ, है ना। तो ठीक है, आपको तो बल्कि सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि मैं सिंगल मदर हूँ और मैं अकेले अपने बच्चे को बड़ा कर रही हूँ, तो थोड़ा सोचना चाहिए। देखो मेरे तो हस्बैंड भी नहीं है जो मेरे पास कमा के हाथ में पैसे रखे, मैं तो अकेली ही कमा रही हूँ और वो भी इतनी मेहनत कर रही हूँ। आपके भी कमेंट्स आ रहे थे आसान नहीं होता दिन की 12-12 वीडियो डालना, फिर भी डाल रही हूँ सिर्फ इस उम्मीद में कि मेरे बच्चे के लिए कुछ पैसे जुड़ जाएंगे, उसकी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी, तो मेरे बच्चे के लिए ही सही थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए मुझे। ज़्यादा तो आप लोगों से नहीं मांग रही हूँ, मेहनत मेरी है, सपोर्ट आपका है। ठीक है जी, चलिए एंड करते हैं। वीडियो का अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। और देखिए मैं पहले 1-1 घंटे की वीडियो डाल देती थी, अब फ़र्क क्या है आप मुझे बताइए ना। अगर मैं 10-10 मिनट की 12 वीडियो डाल रही हूँ तो टोटल तो मैं 1 घंटे 20 मिनट की वीडियोस पोस्ट कर रही हूँ ना, या लगा लो मान लो टोटल मैंने 1.5 घंटे की वीडियोस डाल दी यूट्यूब पे अभी। ऐसे भी तो मैं 40-40 50-50 मिनट की 3 वीडियो डाल दिया करती थी पहले, कभी 1-1 घंटे की डाल देती थी। आप सोचिए ना वो चीज़, चाहे आप 1 घंटे की अब मैं 1 वीडियो डाल रही हूँ या 10-10 मिनट की मैं 10 वीडियो डाल रही हूँ, बात तो एक ही है ना। आप सपोर्ट कीजिए प्लीज़ आप अब मुझे। ठीक है जी, बाय बाय, टेक केयर, लॉट्स ऑफ लव।